बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम मौजूद हैं जी बलाज कैटल फार्म पे। और पहले हमारा एक पेज है फेसबुक पे बलाज कैटल फार्म के नाम से, और ये यूट्यूब का हमारी फर्स्ट वीडियो है। तो हमने इसमें आपसे बात करनी है बिज़नेस के हवाले से। आप कोई भी बिज़नेस स्टार्ट करते हैं तो उसमें सबसे पहले जो अहम चीज़ होती है मेरे ख्याल में वो प्लानिंग करना ज़रूरी होता है कि आप जब स्टार्ट ले रहे हैं तो उसके हवाले से आप प्लानिंग कर लें कि आपने फ्यूचर में करना क्या है। तो हम खुद पर्सनली कैटल फार्मिंग का बिज़नेस कर रहे हैं, तो हम आपको उसके बारे में ओवरव्यू देंगे कि ये कैसे स्टार्ट इसका लेना चाहिए। तो इसमें सबसे पहला जो ये पॉइंट होता है डिस्कस करने का, उस पे वर्क करने का, वो ये होता है कि आपके पास इन्वेस्टमेंट कितनी है, आप कितनी इन्वेस्टमेंट लेके आगे चलना चाहते हैं। तो इसमें वैसे तो ये काम आप लाखों से लेकर करोड़ों तक कर सकते हैं, जितना आप साहिब इस्तात हैं। बट हम देखेंगे कि मिनिमम ये काम स्टार्ट करने के लिए आपको कितने से स्टार्ट लेना चाहिए। तो वो हमारा जो आइडिया है कि आप मिनिमम 2 मिलियन से इसका स्टार्ट ले सकते हैं, जो आप एक अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले ये है कि आपने ये देखना है कि आपके पास आपने स्टार्ट में अपनी बिल्डिंग और अपना जो जानवर लेने हैं उस दोनों के लिए आपके पास 2 मिलियन होना इनफ है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा चीज़ फर्स्ट ऑफ ऑल हमने देखनी होती है, जिस पे वर्क करना होता है, उसमें आपने ये देखना है कि आपके पास जगह कितनी है। क्योंकि आपके पास एक खुली हवादार और इतनी जगह होनी चाहिए जहाँ पे आपके जो है जानवर को बेसिक उसकी जो फैसिलिटीज़ हैं वो आप प्रोवाइड कर सकें। क्योंकि एक जानवर को आप उसे आउटपुट ले रहे हैं, उसे आउटपुट जो आप डिमांड करते हैं उसके लिए आप ये लाजमी है कि आप उसको वो इन्वायरमेंट प्रोवाइड करें जहाँ पे वो रिलैक्स फील करे। आप एक ऐसी घुटन वाली जगह, कम जगह पे एक जानवर को वो फैसिलिटीज़ नहीं दे सकते। अगर आप देहात में रहते हैं तो वो ये चीज़ आपके लिए ज़्यादा ईज़ी होगी। अगर आप सिटी में रह रहे हैं, वहाँ जगह बिल्कुल एक्सपेंसिव होगी, आपको कोई प्लॉट रेंट पे लेना पड़ेगा या आपका अपना भी होगा तो वो एक कंजेस्टेड जगह हो जाती है। लेकिन आप सिटी में भी कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, लेकिन विलेज में थोड़ा वो आसानी होती है। उसके बाद अगला स्टेप होता है कि आपने जो है खरीदारी करनी है। उस खरीदारी एक कैटल फार्मिंग का सबसे इम्पोर्टेंट जो है मेरे ख्याल में मरला है। अगर उसमें आप एक गलत स्टार ले लेते हैं, उसकी आपकी ख़रीदारी गलत होती है, ज़्यादा रेट्स पे होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एक जानवर 10,000 ज़्यादा रेट में ले लेते हैं, तो वो जो 10,000 होगा, नेक्स्ट जो मंथ आप खिला रहे होंगे जानवर को, वो जस्ट आपका उसी में वेस्ट होगा। मीन्स कि आपका कोई जानवर ने आपको उसमें फ़ायदा नहीं देना। तो इसमें ख़रीदारी में आपने सबसे ज़्यादा ख्याल करना है। उसमें फिर ख़रीदारी के बाद, ख़रीदारी करने से पहले आपको एक चीज़ और सोचनी है कि आप कैटल फार्मिंग करने कितना टाइम चाहते हैं। 3 महीने करना चाहते हैं, 6 महीने करना चाहते हैं, या जस्ट आप एक कुर्बानी के जानवर जो है उस पे काम करना चाहते हैं। तो आप अगर 3 महीने की गोश्त वाले जानवर की कर रहे हैं तो उसमें आपके पास मुख्तलिफ वो हैं, नस्लें हैं। आप जो है देसी क्रॉस पे काम करना चाहते हैं या वलैती बछड़े लेना चाहते हैं। अगर आप जस्ट कुर्बानी के जानवर करेंगे तो वो तो ज़ाहिर-सी बात है, आपको उसमें साहिवाल के या चोलिस्तानी बछड़े या देसी बछड़े मतलब अच्छी नस्ल के रखने पड़ेंगे। क्योंकि ज़ाहिर-सी बात है, जानवर जो कुर्बानी का होता है उस पे लोग शौक से जानवर लेते हैं। ज़ाहिर बात है, वो सवाब की नीयत से काम हो रहा होता है तो अच्छी से अच्छी चीज़ को कुर्बान किया जाता है, तो वहाँ थोड़ी नस्ल का ख्याल ख़ास तौर पे रखना पड़ता है। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो हमारी आती है, वो आपने ये देखना होता है कि आपने जब अपना फॉर्म बना लेना है, ये सारा काम हो जाएगा, तो आपने उन्हें खिलाना क्या है? क्या आप सब्ज़ चारा खिलाना चाहते हैं, अगर आपके पास अपनी ज़मीन है, अपनी जगह है, या आप उसे वंडा खिलाना चाहते हैं? क्या आप उसे बाज़ार से बना हुआ वंडा लेके आएँगे, या मुख्तलिफ आप अजनास लेके अपने फार्म पे आकर बनाएँगे? ये सारी चीज़ें आपने पहले से उस पे वर्क करना है। हाँ, उसमें एक चीज़ का आपने ख़्याल रखना है, अगर आप गोश्त के जानवरों का काम कर रहे हैं, तो कभी भी हम आपको सब्ज़ चारे की तरफ लेके नहीं जाएँगे, कभी ये आपको मशवरा नहीं देंगे कि आप सब्ज़ चारा उसे दें। लेकिन अगर आप दूसरी बात ये, अगर गोश्त का आप काम कर रहे हैं, तो उसमें आपने अपनी बचत के साथ ये देखना है कि आपको आउटपुट अच्छा कहाँ मिल रहा है। अगर आपको आउटपुट जहाँ पे अच्छा मिल रहा है, तो वहाँ अपनी बचत ना करें, ज़्यादा से ज़्यादा उसको वो चीज़ प्रोवाइड करें जिस पे आपका जानवर जो है ग्रोथ कर रहा है। उसके बाद जब आपका ये चीज़ हो जाएगी, इसके बाद आपके और एक्सपेंसेस हैं, जगह का रेंट है आपका, उसके बाद आपका वैक्सीन का मराहिल हैं, ये सारे आपके अखराजात हैं। आपने जो अपना हेल्पर वहाँ हायर किया हुआ है वो मस्ट है, आपने उसको जो है आप पे करना है, वो हर हाल में करना है। वो सारे एक्सपेंसेस को आपने एक साइड पे लिखना है।
उसको देखना है कि इस पे आपके क्या कितने अखराजात होंगे, स्टार्ट जब होगा तो उसके बाद भाई ये मराइल होंगे। तो ये इस वीडियो का हमारा मकसद जस्ट आपको कैटल फार्मिंग के हवाले से ओवरव्यू देना था कि आप स्टार्ट जब लेंगे तो आपको किन किन मराहल से गुजरना पड़ेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम इंशाल्लाह आपको ये बताएंगे कि जिन टॉपिक पे हमने फर्दर बात की है तो इनकी डेप्थ में बात करेंगे कि इनको क्या कितनी खुराक देनी चाहिए, कौन से नस्ल के जानवर रखने चाहिए, इन सब की बातों में हम डिटेल से बात करते रहेंगे, आपको बताते रहेंगे। तब तक हमें इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिए, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपका और हमारा हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़।